जैसे कि आपको पता है कि नूरी आबशार हम जा रहे हैं, तो ये नूरी आबशार के रास्ते में कुछ पॉइंट्स आते हैं, कुछ नज़ारे आते हैं। तो ये कुछ नज़ारे हैं, उनमें से एक नज़ारा ये भी है। ये अब गाड़ी हम इस पानी के अंदर से गुजारेंगे। ये बहता हुआ पानी है, आबशार से आता है। भाई वालेकुम सलाम। ठीक हो भाई? अल्लाह का शुक्र। तो कितना रास्ता है आगे? आगे तकरीबन 5-6 मिनट गाड़ी जाएगी और पार्किंग से आगे आपको तकरीबन 20 मिनट चलना पड़ेगा। अच्छा, तो आगे कौन सी कितनी पार्किंग आती है? 2 पार्किंग आएगी, एक पहली है, एक दूसरी। तो दूसरी में रुकना है या पहली में? जिधर आपकी मर्जी है। अच्छा, नहीं करीब कहाँ से है? करीब तो आगे जाएंगे तो थोड़ा नज़दीक हो जाएगा। अच्छा, तो वहाँ से फिर कितना रास्ता है आगे? 20 मिनट लग जाते हैं, वापसी पे तकरीबन 25-30 मिनट। ठीक है, पहुँच। आप यहाँ पे जैकेट वगैरह भी देते हैं? हाँ जी जी। कितने की जैकेट देते हैं? 50 की दे रहे हैं। चलो ठीक है, बहुत शुक्रिया।